दोस्तों, कभी कभी खांसी इस कदर परेशान कर देती है कि खांसते खांसते पेट में भी दर्द होने लगता है, मसल्स खींचने लगती है और आदमी बहुत बुरी तरह से बेचैन हो जाता है, रात को सो नहीं पाता। ऐसी स्थिति में आप बाजार जाएं, पंसारी के यहाँ से अच्छा गोंद, बादाम, कत्था और मुलहटी, इन चारों को समभाग लेकर कूट लें और 250 मिलीग्राम की गोली बना लें या 250 मिलीग्राम वैसे ही चूसते रहें। कैसी भी खांसी हो, एक बार को तो निश्चित रूप से 1 मिनट में आराम दिख जाएगा। इस प्रयोग को हम 5-7 दिन कर लें तो कैसी भी खांसी हो वह समूल नष्ट होने लगती है। धन्यवाद।